पहला मेरे को ऐसा पेन करता था, रनिंग के अंदर ऐसा लपा मार के गिर जाता ना इंसान, ऐसा पूरा ऐसा एकदम सड़ल में पेन मारता था। ऐसा मेरे गुलबर्ग में दोस्तों के सामने मैं 2-3 बार गिर चुका हूँ, तकलीफ बहुत थी मेरे को। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि 20-22 साल के लौंडे गए ऐसा महसूस हो रहा है मेरे को। छोड़ते मन के बोले यहाँ पे मेरे पास एक क्लाइंट आए हैं जिनको काफ़ी दिनों से बैक पेन था जी। जो बाई प्रोफेशन ड्राइविंग करते हैं, लॉन्ग ड्राइव भी रहता है इनका, तो काफ़ी सारी जगह इन्होंने जाके कंसल्टेशन करवाया था, वो रिजल्ट इनको नहीं मिला था। यहाँ पे आने के बाद 2 दिन पहले मैंने कैरोप्रैक्टिक के लिए बोला था। कैरोप्रैक्टिक के साथ और काफ़ी सारे टेक्निक्स भी हमने ऐड किए हैं मेरे प्रोटोकॉल के हिसाब से। अभी सर का रिव्यू सुनते हैं क्या है। एनसीसी निजामुद्दीन का गाड़ी चलाता था पुणे में, मेरा पेन इतना बढ़ गया था, ऐसा लग रहा था आज नहीं तो कल मैं टपकने वाला, ऐसा लग रहा था। लेकिन यहाँ पे आने के बाद बहुत एकदम फ्री महसूस हो गया, बहुत एक नंबर हो गया। आधे घंटे में मेरे को महसूस अच्छा हो गया। ऐसा मैं आज तक इतना अच्छा इलाज कहीं पर भी मैं देखा नहीं। कोई भी डॉक्टर के पास जाने के बाद ऐसा लगता है 2 गोलियां लिख के देंगे, आराम होता है, जाओ, वो लेने के बाद फिर तकलीफ होता है। लेकिन आज पहली बार इतना अच्छा महसूस हो रहा है। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे शुरुआत की थी 4-5 क्वेश्चंस जहन में रखने के कि 4-5 मैं भाई को क्वेश्चन पूछूंगा, क्वेश्चन के हिसाब से भाई आंसर देंगे। बट अपने दिल में जो जो चीज़ें उन्होंने महसूस किए हैं, मेरे क्वेश्चन के बगैर ही सारे आंसर भाई दे दिए। तो आपको आधा घंटा ट्रीटमेंट देने के बाद जो फीलिंग आया, बॉडी हल्का लग रहा बोल के आप बता रहे थे। पहले जो पेन था वो पेन के बारे में कुछ बताइएगा, पेन कैसा है। पहला मेरे को ऐसा पेन करता था, रनिंग के अंदर ऐसा लपा मार के गिर जाता ना इंसान, ऐसा पूरा ऐसा एकदम सड़ल में पेन मारता था। ऐसा मेरे गुलबर्ग में दोस्तों के सामने मैं 2-3 बार गिर चुका हूँ, तकलीफ बहुत थी मेरे को। लेकिन अभी ऐसा लग रहा है कि 20-22 साल के लौंडे गए ऐसा महसूस हो रहा है मेरे को। माशाल्लाह माशाल्लाह, आप बातें तो काफी मजेदार करते। शायद आप गांव में एक रोल मॉडल होंगे। आपको देखने, आप अगर लाइन पे रहते हैं तो गांव में दोस्त आपको मिस करते होंगे शायद। सर मैं अगर एक बार ड्राइविंग लाइन पे स्टेरिंग पे बैठा ना, कम से कम 400 किलोमीटर तक मैं टॉयलेट को भी नहीं उतरता, उतना पेन किलर होता था मेरे को। यहाँ पे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है सर। माशाल्लाह, ये सेंटर को आप लोगों को रेकमेंड करना चाहेंगे, यहाँ पे आने के लिए लोगों को एनकरेज करना चाहेंगे ये सेंटर के बारे में। माशाल्लाह, एक नंबर दवाखाना है। और मेरे कहीं पर भी दोस्त हो, दिल्ली, पुणे, चेन्नई, कहीं पर भी, या ड्राइवर हो, कोई भी हो, मेरे को पहचानते हैं तो आप लोग यहाँ पे डॉक्टर के पास आ जाओ, 2 घंटे के अंदर क्लियर हो जाता है। तो यूजुअली अमूमन होता क्या है, काफ़ी सारे लोग काफ़ी सारे पेन सिम्टोम से, पेन प्रॉब्लम से परेशान रहते हैं। मिसाल के तौर पे किसी को बैक पेन रहता है, किसी को नेक पेन रहता है, किसी को नी पेन रहता है, काफ़ी सारे मस्कुलोस्केलेटल पेन जितने भी होते हैं, इसका सलूशन जो है ना बिल्कुल आसान रहता है। बट इसका पता नहीं मिलने की वजह से काफ़ी सारे लोग उधर उधर परेशान होकर घूमते रहते। इसलिए आप लोगों को अगर कुछ भी परेशानी है, आपके बैक से रिलेटेड, नेक से रिलेटेड, नीज के रिलेटेड, कोई भी जोड़ों के रिलेटेड कोई भी परेशानी है, तो यहाँ पे आप आके अब मेरी जो भी यहाँ पे सर्विसेज चल रही देख सकते, देख के जो है ना आप इसका फ़ायदा उठा सकते। जहाँ जहाँ पे भी मेरी आवाज़ जा रही है, उन सबसे मेरी तहे दिल से एक ही गुजारिश है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी लोगों का, काफ़ी लोगों का फ़ायदा। थैंक यू सो मच।